असलामुअलैकुम। मैं हाथ वाला अपना बिरा सैयद अली हुसैन बुखारी तुसा मेरा यूट्यूब चैनल सैयदजादा दे पे तो जिमें कि पते हर शहर दे विच काफ़ी दीवारां थी गए तकरीबन कोई 25-20 दीवारां थी गए तो सर्दी का मौसम इो जियां बढ़िया खड़े जिंदी वजह तो सूरज ही नहीं निकलता पिया कशे ही नहीं निकलती पी मतलब आखण दे इतनी सर्दी है भी जो काम ही लोगों का कारोबार भी डिस्टर्ब थी पे क्योंकि साकू आपको पता है असा आप मतलब मजदूर बंदे हैं साकू ही शायद इल्म है पिया कि मौसम के नाल ना कारोबार भी इंसान का ठप थी वेंदा रहंदे ई टाइम मैं मौजूद हाँ अपने केबल नैटवर्क के उत्ते उमें तो मैं तो अज तक नहीं दसिया अज दसेंदा पिया कि मैं ई टाइम अपने जरा काम मैं करेंदा फाइबर एप्टिकल केबल टीवी का तो इंटरनेट का तो ई टाइम असा अपने दफ्तर मौजूद ही से कोई एक दो पोस्टर खराब हैं वो मैं कि चलो पढ़ा के हूँ कोई व्यूवर उसन सोचेंदे पे उसन के पोस्टर क्या हैं पोस्टर वो शे भी जिंदे नाल असा केबल टीवी चलेंदे हैं मतलब आखण दे भी पहले एक साढ़े कनी फाइबर नोड लगती है फाइबर एप्टिकल नोड पोस्टर होंगे वो ये पै ये लगते पहले ये लग के बाद वाला असा चलेंदे ये वाला पोस्टर ये साडा डिजिटल मीटर है इहदे नाल असा सिग्नल चेक करेंदे इंदा होमन लाजमी इंदे बगैर साकू नहीं पता लगता कि टीवी की फ्रिक्वेंसी क्या है या रिजल्ट क्या है पिया तो वो सब सीढ़ी मिली हुई है वो अस लाहौर ही मंगवाई है जिथा कम कर वेंदे साकू सहूलत पे मतलब कहीं कहीं मंगनी नहीं पौंदी अपनी है पई तो ई वजह तो ये चंगा बस रोज़ी ये करेंदे पे बाकी ई टाइम जिरे जिरे नवे व्यूवर हैं मेरी वीडियो को दे पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे मैं लाइक कर दे मैं ताकि मैं को सपोर्ट मिले मैं कोई के जज्बा हौसला मिले कि हाँ भी मेरे व्यूवर मेरे व्यूज़ कोई ना कोई सब्सक्राइब आवे ताकि मैं लागते वास्ते भी वीडियो बनाने की कोशिश करा चंगी चंगी वीडियो बनावा चंगे व्लॉग बनावा तो को दिखावा हाली तो को आपको पता है सर्दी है बंदा कितों होता ही नहीं होता ना बाहर वंजन का होंगे ना कितें ही का होंगे लिहाजा सर्दी की वजह तो तुम बाहर नहीं समझ सकते पे अगर वनूँ तो लाजमी बाहर का माहौल ही दिखाऊँगा अपने प्यारे सिटी कोटअदू का व्यू ही दिखाऊँगा कि वजह है पे शहर सारा की वजह है मतलब उमें तो कोई व्यूवर हो सन जेरे कोटअदू ही हो सन जिन्हें कोटअदू डिठा ही हो सी कोटअदू एक बहुत चंगा शहर है पियो मशहूर शहर है पिया ई शहर मशहूर ई वजह तो है क्योंकि साढ़ा उतना दरिया है पिया दरिया सिंध सारे शहर के दरिया सिंध है जरा हैड तो सा विराज के नाम का मशहूर है पिया तो वो ही मैं तो वीडियो दे हैड तो से विराज की भी वीडियो बना के तो लाजमी दिखे सुनते कि भी लोग बड़े सुन लेकिन हाली तो आपको पता मौसम की वजह तो बंदा कितें ही नहीं वन सकता सर्दी इतनी है जो सवेर दे आए बैठे हैं दफ्तर बैठे हैं वंजन तो दिल ही नहीं आता सारे व्यूवर को पता है सर्दी जेरे वेले होवे तो बंदे का इंसान दिल नहीं आता कितें ही वंजन दे उत्ते ना ई वजह तो असा फिलहाल तो दफ्तर पे हैं तो एक दो पोस्टर खराब हैं बस वो रिपेयर किते ये माशाल्लाह रिपेयर ठीक है डीपी सिग्नल लगा पे इंदे तो चेक कर गए सामने टीवी भी लगा पे टीवी के उत्ते ही चेक कर गए कि रिजल्ट की फ्रिक्वेंसी क्वालिटी ज़बरदस्त है पई तो ई वीडियो नाल मैं तुसा इजाज़त दो मेरे प्यारे भिरावो जेरे जेरे नवे ही पे मेरी वीडियो को दिखे ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करन लाइक करन ताकि मैं तो नवी नवी वीडियो बना के दिखाऊँ ई वीडियो